बाएं हाथ का खेल है। तुझे एक ही सांस में वहाँ तक जाना होगा। इतना इजी चैलेंज है। तू जितना सोच रहा है उतना भी इजी नहीं है। मोटी भैंस, जल्दी से आजा। इस मोती को तुझे कंधे पर बिठाकर वहाँ तक जाना होगा। तू टेंशन मत ले, मैं इतनी भी वजनी नहीं हूँ, सिर्फ 300 किलो है। मैं नहीं डरता, तू आजा। मेरे पीछे से कैसे ना निकल जाए, लेकिन दारू के लिए वहाँ तक मुझे पहुँचना होगा, वरना चंपा के खानदान में मेरी नाक कट जाएगी। मैं भी देखती हूँ वहाँ तक तू कैसे जाता है। मोटी भैंस कहीं कि मैं भी देखता हूँ तो मुझे कैसे रोकेगी।